हेलो गाइस, वी आर बैक टू अनदर व्लॉग। तो यार आज मुझे रात को भूख लग रही थी। रात के 2 बज रहे थे, किसी को उठा भी नहीं सकता। मैं सोचा और मुझे आइडिया आया कि मेरी कबर्ड में शायद कुछ पड़ा, और मैंने देखा तो यहाँ पे बिस्किट्स और चॉकलेट्स थे। तो मैंने यहाँ से उठाए और मज़े से खा लिया। तो यार ये बहुत अच्छे थे। यार लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बाय बाय।